फ्रेंड देखिए, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि नो साउंड के प्रॉब्लम को किस प्रकार से रिपेयर किया जाएगा। तो देखिए, इसमें बहुत ही हल्का सा साउंड आ रहा होगा, बहुत एकदम हल्का सा साउंड आ रहा है स्पीकर से। ये छोटे वाले स्पीकर से बहुत ही हल्का सा साउंड आ रहा है। और जब मैं इस ऑडियो आईसी के 1 नंबर पिन को टच करता हूँ तो ये देखिए हमिंग आ रही है, इससे हमिंग की आवाज़ आ रही है। इसका मतलब है हमारी साउंड आईसी एकदम ओके है। ये सिग्नल लाइन का फॉल्ट है, लेकिन फिर भी हम मल्टीमीटर को प्रोब को नेगेटिव वाले मतलब ब्लैक वाले प्रोब को ग्राउंड के साथ मैंने अटैच कर दिया। इसके बाद मैं सभी सप्लाई आपको सबसे पहले फर्स्ट ही चेक कराऊंगा। सबसे ऊपर वाली सप्लाई जो हमारी होती है 110 वोल्ट की 111 एकदम ओके सप्लाई। उसके बाद हमारी 26 वोल्ट सप्लाई जो कि हमारी वर्टिकल सप्लाई के लिए हमारी देखिए 20। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारी 110 वोल्ट के नीचे ये वाली सप्लाई 24 वोल्ट मिल रही है। ये भी करेक्ट वोल्टेज है, यहाँ पर 11-12 वोल्टेज मिलना चाहिए। इसके नीचे वर्टिकल सप्लाई के नीचे वाली पॉइंट पर हमको 11 वोल्ट मिल रहा है, जो कि रेगुलेटर सप्लाई के लिए है। और ये हमारी सबसे लास्ट वाली सप्लाई जो कि हमारी 15-16 वोल्टेज है, 15 वोल्ट आ रही है। और ये हमारी किस वाली पिन पर आती है, तो हमारी ये इस वाली पिन पर आती है। साउंड आईसी के ये इस वाली पिन पर आती है सप्लाई। ये हमारी सप्लाई आ रही है 15 वोल्ट, मतलब हमारी साउंड आईसी के लिए जो सप्लाई आनी चाहिए वो यहाँ तक आ रही है। और स्पीकर हमने छोटा वाला कनेक्ट करके रखा है, क्योंकि मैं किट रिपेयरिंग के लिए लेकर आता हूँ। इसके बाद ये वाली पिन जो 1 नंबर पिन है, इसको यहाँ से टच करेंगे तो हमिंग की आवाज़ को आप सुन पाएंगे कि हमिंग आ रहा है। इसका मतलब हमारा जो हमारी मेन प्रोसेसर आईसी है, इससे जो हमारा ऑडियो सिग्नल निकलना चाहिए वो ऑडियो सिग्नल यहाँ से इनपुट तो हो रहा है, लेकिन आउटपुट नहीं हो पा रहा। इस बात को किस प्रकार से मैं क्लियर करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। आप इस वीडियो को देखने के बाद लो साउंड के प्रॉब्लम और हल्का साउंड की प्रॉब्लम को रिपेयर आसान तरीके से कर पाएंगे। मल्टीमीटर को साइड कर देंगे। इसके बाद देखिए हमने ऑडियो जैक के माध्यम से हमने वाइट वाले जो हमारा जैक है ये हमारा ऑडियो के लिए है। तो ये हमारा जो जैक है इसमें हमारा देखिए क्या कौन सा वायर कनेक्ट है, देख लेते हैं सबसे पहले। तो इसमें हमारा ये ब्लैक कलर का वायर कनेक्ट है, इस पर भी हमारा हमिंग आ रहा है। लेकिन चलिए इस वाइट वाले जैक को निकाल कर हम क्या करेंगे, जहाँ पर हमारा ऑडियो इनपुट के लिए पॉइंट दिया हुआ तो यहीं पर हम सीधे अटैच कर देंगे। देखिए अभी भी साउंड नहीं आया है। अब यहाँ से हमारी लाइन चलती हुई जा रही है। देखिए यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा हुआ ये जा रही है। इसके बाद एक कैपेसिटर है, इस पर भी हमने ऑडियो पॉइंट लगाया, अभी आवाज़ नहीं आई। प्लस वाले पॉइंट पर लगाना है, इसके बाद भी आवाज़ नहीं आई। देखिए हमारी लाइन है चलती हुई लाइन, हमारी 32 नंबर पिन पर हमारी इनपुट सिग्नल है। उसके बाद हम यहाँ से 1 2 3 4 चौथे नंबर का जो पिन है, यहाँ से हमारा सिग्नल आउट होना चाहिए। ये सिग्नल आउटपुट की पिन है। तो देखिए यहाँ से हमारा ये लाइन जाते हुए ये देखिए यहाँ वाले पॉइंट पर मतलब 32 नंबर पे जो पिन है इसकी इनपुट सिग्नल के लिए है। और 29 नंबर पिन से हमारा सिग्नल जो है आउट होगा। तो इसका आपको क्या करना है, चार ऊपर से काउंटिंग करना है 1 2 3 4। चौथे नंबर के जो पिन है हमारी, यहाँ से हमारा सिग्नल आउट होके इस वाले कैपेसिटर पर जाएगा। कैपेसिटर के बाद ये माइनस वाले पॉइंट से आउट होके यहाँ से एक रेजिस्टेंस लग के यहाँ पर आवाज़ आ जाती है। मतलब हमको क्या करना होगा कि जो ऑडियो सिग्नल वाला पॉइंट है तो बाईपास करना होगा। तो बाईपास करने के लिए मैंने आपको मेथड बताया कि 29 नंबर पिन से जो हमारा कैपेसिटर लगा, कैपेसिटर के माइनस वाले पॉइंट से हमारा एक रेजिस्टेंस लगा। देखिए यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही, यहाँ पर जैसे हम लगाते तो आवाज़ आ जाती है। इसका मतलब क्या करना होगा, इस वाले पॉइंट से हमको जंपर उठाकर जो ऑडियो पॉइंट दिया हुआ यहाँ पर, ये देखिए ए लिखा हुआ मतलब ऑडियो वाला पॉइंट है, चाहे आप यहाँ पर जंपर मार दीजिए सीधे डायरेक्ट, चाहे आप इस कैपेसिटर वाली लाइन पर मार दीजिए, चाहे प्लस वाले पॉइंट पर चाहे माइनस वाले पॉइंट पर, यहाँ से हमारा साउंड है जो ऑडियो सिग्नल है बाईपास हो जाएगा बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए हम इसको बाईपास करके दिखाते हैं आपको। तो देखिए फ्रेंड मैंने इसको बाईपास कर दिया है। मेरे से सिंपल से कहने का मेथड यही है कि देखिए हमारा जो ऑडियो सिग्नल इनपुट वाला पॉइंट है, देखिए यहाँ पर तो रीडिंग नहीं मिलेगी। और जो ग्राउंड वाला पॉइंट है GND वैसे साफ साफ लिखा हुआ है, GND लिखा हुआ है मतलब ग्राउंड वाला पॉइंट है। GB चला V लिखा हुआ है मतलब इस पर हमारी जो वीडियो लाइन होती है उस पर हमारी 80 ओम के लगभग रीडिंग आती है। तो हमारी वीडियो लाइन होती है, जो हमारा ग्राउंड होता है तो उस पर ग्राउंड के साथ बीप आनी चाहिए, तो हमारा ग्राउंड पॉइंट हो जाता है। और इसके बाद जो हमारा ऑडियो वाला पॉइंट होता है उसके साथ क्या होता है, उसमें हमारा कोई भी रीडिंग नहीं आता, उसका मतलब हमारा ऑडियो वाला पॉइंट होता है। तो ऑडियो वाले पॉइंट से हमारा देखिए रेजिस्टेंस के माध्यम से हमारा यहाँ से ये कैपेसिटर के माध्यम से हमारा 32 नंबर पिन पर हमारा सिग्नल इनपुट हो रहा था, लेकिन आउटपुट जो 29 नंबर से हो रहा था वो आउटपुट नहीं हो पा रहा था। तो 29 नंबर पिन से हमारा देखिए 1 2 3 4 चौथे नंबर पिन से हम
ऊपर से काउंटिंग करेंगे तो चौथे नंबर की पिन 29 नंबर पिन आती है। तो मतलब 29 नंबर पिन से हमारा एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि हमारा 50 वोल्ट का होगा। कैपेसिटर के प्लस वाले पॉइंट पर सिग्नल जाने के बाद माइनस वाले पॉइंट से हमारा सिग्नल आउटपुट होने के बाद एक रेजिस्टेंस लगाने के बाद हमारा यहाँ पर सिग्नल ये आउट किया जाता है। अब आपको क्या करना होगा, वीडियो वाले पॉइंट को एक साथ पहले कनेक्ट कर देना होगा। इसके बाद देखिए जैसे आपने यहाँ पर ऑडियो इनपुट हो रहा तो यहाँ पर कनेक्ट करना है। अभी तो मैंने बाईपास कर दिया इसलिए ऑडियो आ रहा, ठीक है। मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। यहाँ पर आपने कनेक्ट किया, आवाज़ नहीं आई। उसके बाद आपको लाइन ट्रैकिंग करना। देखिए हमारे यहाँ से एक रेजिस्टेंस लगी हुई, यहाँ पर आपको लगाना है। अगर यहाँ पर आवाज़ आ जाती है तो ठीक है, ये रेजिस्टेंस तो ओपन है, ठीक है। और यहाँ पर आवाज़ आ जाती है तो यहाँ से प्रिंट ख़त्म है तो इसको जंपर कर सकते हैं। इस प्रकार से आप ट्रेसिंग कर सकते हैं। अगर इस यहाँ तक आवाज़ नहीं आती, यहाँ पर आवाज़ आ जाती है तो इसका मतलब है कैपेसिटर ख़राब है। तो इस कैपेसिटर को आप जंपर कर सकते हैं, कैपेसिटर रिप्लेस भी कर सकते हैं। और 32 नंबर पिन पर भी आप डायरेक्ट सब इसको लगाएंगे तो हमारी क्या होगा कि आवाज़ अगर IC यहाँ सही होगा और ये बीच में जो कंपोनेंट लगे ख़राब होंगे तो यहाँ से आवाज़ आ जाएगी। तो यहाँ से जंपर उठा कर सीधे इस ऑडियो वाले पॉइंट पर जो भी रेजिस्टेंस कैपेसिटर ख़राब है इसको चेंज करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अब जब मेन IC ही ख़राब होगी तो क्या करना होगा, ये बाईपास तरीका आप अपना सकते हैं। देखिए हमारी 29 नंबर पिन से हमारा, देखिए 29 नंबर पिन से हमारा कैपेसिटर लगाकर यहाँ पर आपको अटैच करना है। फिर आउटपुट वाले पॉइंट पर, प्लस वाले पॉइंट पर अटैच करना है, आवाज़ नहीं आई। फिर आपको इस वाले पॉइंट पर अटैच करना है, माइनस वाले पॉइंट पर, इस पर भी आवाज़ नहीं आई। फिर आपको प्लस वाले पर अटैच करना है, यहाँ पर भी आवाज़ नहीं आई। फिर आपको यहाँ पर टच करना है, जो इन प्लस कैपेसिटर के बाद माइनस वाले पॉइंट से हमारा रेजिस्टेंस लगाकर इसके और अपोजिट साइड जो हमारा रेजिस्टेंस जा रही है इस पर कनेक्ट करने के बाद अगर आवाज़ आ जाती है तो यहाँ से एक जंपर उठाकर आप क्या करेंगे कि इसके ऑडियो वाले पॉइंट पर यहाँ पर जंपर मार देना होगा तो बाईपास तक हो जाएगा। और देखिए मैं आपको इसमें अगर यहाँ पर आवाज़ नहीं आती तो ये लाइन को ट्रैकिंग करते हुए आपको आना है। और फिर जब यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही तो मैं आपको एक सरल सा तरीका बताता हूँ कि देखिए जो हमारी ऑडियो IC होती है, ऑडियो IC के एक नंबर पिन पर यहाँ सिग्नल इनपुट होता है। तो यहाँ से ट्रैकिंग कीजिए, यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ, ये माइनस वाला पॉइंट है, ये लाइन यहाँ जा रही है। और देखिए यहाँ आवाज़ आ जाती है, यहाँ जंपर मार सकते हैं, यहाँ भी जंपर मार सकते हैं। देखिए आवाज़ आ रही है, ये लाइन जाते हुए ये देखिए लाइन ये जा रही है, सॉरी ये लाइन हमारी जा रही है, हमारी ये आगे बढ़ चुकी है एक जंपर के माध्यम से। ये लाइन हमारी जाके यहाँ पर समाप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से आप कहीं पर भी जंपर मार सकते हैं। अगर आपको यहाँ से यहाँ तक साउंड नहीं मिलता तो आप, अगर आपकी IC ओके है और ये मेन प्रोसेसर IC ख़राब है या फिर बीच में लगे हुए पुर्जे ख़राब है तो आप यहाँ से एक जंपर उठाकर यहाँ पर एक जंपर मार देंगे तो आपका ऑडियो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा और ऑडियो बाईपास भी हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।